हेलो, क्या तुम बात करना चाहोगे मुझसे? या फिर तुम चाहते हो कि मैं फ़ोन काट दूँ? कुछ बात करो, कुछ भी करो। एक मिनट रुको ज़रा। शायद तुम शावर ले चुकी हो और फेस क्लीन कर चुकी हो। अब तुम शायद ब्रश करोगी, फिर बिस्तर पर जाओगी। नहीं, तुमने गलत सोचा। वो मुझे याद आया कि मैंने पैकिंग नहीं की, तो अभी मैं पैकिंग करूँगी। कल सुबह मुझे क्लब भी जाना है और कल मैं ड्राई क्लीनर के पास भी जाऊँगी। अगर तुम्हें कुछ नहीं कहना, तो मेरी बात सुनो। हाँ? ओके। क्या तुम्हें ये पता है कि इस गेम में फाइनल मैच बहुत मुश्किल था? पता है मैं हार जाती। अगर मैं जीती तो सिर्फ लिव शिरन की वजह से। अगले फाइनल में ध्यान से खेलना पड़ेगा। और हाँ, भाई हमेशा बोलता है कि किस्मत भी बहुत ज़रूरी होती है। तुम क्या कहते हो? विश्वास नहीं होता कि उसने ऐसा कहा है। वो मेहनत से ऊपर कुछ भी नहीं मानता। ये तो कुछ भी नहीं है, पता है। भाई तो छुपा रुस्तम है। मुझे तो ये बात पता भी नहीं थी कि उसकी कोई गर्लफ्रेंड भी रही होगी। पर तुम्हें ये राज पता था? ये यांग, तुम्हें दूसरों से बात करना सीखना पड़ेगा। बहस करना बंद करो, आराम से बात करो, सब्र के साथ। हमारे इस समाज को सीखो, ये सब होता रहता है। जिस दिन अपने पेरेंट्स को खोया, मैं उस दिन बिल्कुल नहीं रोया। पता नहीं क्यों, मैं बस आंसू नहीं बहाना चाहता था। और छोटा भाई बहुत ज़्यादा रोया था, और इसी वजह से सबको मुझसे शिकायत थी। आज जब तुमने मुझे देखा, तुम्हें कुछ अजीब लगा क्या? और आज मैंने भी देखा। वहाँ पर सब लोग रो रहे थे, हाथ मिलाते हुए, पर सिवाय तुम्हारे। हाँ, मेरे सिवा सब उनका प्यारा स्टूडेंट। तुमने भी देखा और सबने देखा। अपने बताऊं तो मैं बहुत दुखी था, और साफ साफ कहूं तो मुझे कुछ महसूस नहीं हुआ। नहीं,
मुझे ऐसा नहीं लगता। नहीं, मेरी मॉम इन सब पर बहुत ध्यान रखती हैं, उनके लिए मायने रखता है। उन्होंने ऐसा कुछ नहीं बताया। सो जाओ अब, जल्दी मिलते हैं। ओके। गुड नाइट। लेनियांग। उठ गई तुम? रखता हूँ मैं, थोड़ा और सो जाओ। रुको तो, याद आ रही है। किस करो ना। किस किया?